पहले मैं किसी और तरफ था, मैं किसी और तरफ आ गया हूँ। आज सब जगह यही हो रहा है, पूरे इंग्लैंड में लकड़ियाँ जला रहे हैं आज। अच्छा मुर्तज़ा भाई 5 नवंबर, ठीक है। ये गोरे जो है यहाँ पे बोनफायर नाइट किसे ही बोलते हैं, बोनफायर नाइट। ये इस तरह यहाँ पे करते हैं, लकड़ियाँ जलाते हैं और चलाते हैं पटाखे। आज पूरे यूके में इसकी वजह ये है कि आज से काफ़ी साल पहले ना एक बंदा था जिसका नाम था गाय फॉक्स। उसने पार्लिमेंट की बिल्डिंग को जलाने की कोशिश की थी। उसने वहाँ पे बम ब्लास्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन वो जो है ना पकड़ा गया था और कोशिश नाकाम हो गई थी। तो ये लोग उसकी याद को ताज़ा करने के लिए ना हर साल 5 नवंबर को पूरे इंग्लैंड यूके में ना पटाखे चलाते हैं और इस तरह लकड़ियाँ जला के ये फायर करते हैं, कहते हैं बोनफायर नाइट। तो आज की रात ये सारे गोरे आप देख होंगे, ये सारे बाहर ही हैं। ये देखें, ये सारे गोरे बाहर आते हैं, शराब शुरू पीते हैं, ठीक है। ये भी शराब पी के शायद जो है गिर गई है। तो ये देखो, ये भी, तो ये इनका ये है 5 नवंबर, हर साल 5 नवंबर को। बल्कि यार अब तो पाकिस्तान में मैंने देखा था, वो लाहौर में लिखा हुआ था कहीं पे बोनफायर नाइट। वो देखो पीछे चल रहे हैं पटाखे। आगे पीछे सब जगह चल रहे हैं पटाखे। ये साथ जो है ना पब है, शराब खाना। अंदर शराब भी पी रहे हैं और बाहर जो है ना आग भी लगाई हुई है। आग सेक रहा हूँ, बड़ा मज़ा आ रहा है कसम से। इतनी सर्दी है ना कि हाथ जो है ना बर्फ़ हो रहे हैं, लेकिन आग में बड़ा मज़ा आ रहा है। आग सेकने का अपना ही मज़ा है। मैं तो आग सेकने आया हूँ। बाकी लोग तो यहाँ चला रहे हैं पटाखे पटूखे सारे। मैंने आग सीखो। ज़्यादा लोग जो है ना उस तरफ खड़े हैं, उस तरफ, ये देखो। लेकिन वो लोग जो है शराब शुरू पी रहे हैं, तो वहाँ से जो है ना बो आ रही है, तो मैं इस तरफ आ गया हूँ। ज़री बात है, शराब की बो आती है, तो मैं इस तरफ आके खड़ा हो गया हूँ।
ये देखिए कितना बिजी है सारा, ये सारा बिजी है इस तरफ।